अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बारकातुहू दोस्तों। मैं हूं मोहम्मद फ़ोज़ील और आज है हमारे पोल्ट्री फार्म का दूसरा दिन। कल आपने देखा था कि मैंने फार्म का सीट अप और चूज़ों की शुरुआत दिखाई थी। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि चूज़ों की हालत कैसी है, वो कैसे खा रहे हैं और मैं उनकी देखभाल कैसे कर रहा हूं। तो चलिए फार्म के अंदर चलते हैं। तो ये हैं मेरे छोटे बरवालर चूज़े। आज दूसरे दिन उनमें काफ़ी हरकत और तवानाई आ गई है। अब देख सकते हैं कि ये जगह भर में घूम रहे हैं और हीटर के नीचे जमा नहीं हो रहे, जिसका मतलब है कि दर्जा हरारत ठीक है। मैं रोज़ाना सुबह उनकी सफाई, पानी और फीड चेक करता हूँ ताकि ये सेहतमंद रहें। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं उनको फीड कैसे देता हूँ। मैं रोज़ाना 2 बार फीड डालता हूँ, एक सुबह और एक शाम। फीड हमेशा साफ और ताज़ा होनी चाहिए। मैं कोशिश करता हूँ कि पानी में गंदगी ना हो, क्योंकि वो बीमारी का सबब बनती है। ये सब चीज़ें छूटी लगती हैं, लेकिन उन्हीं से फार्म की पैदावार और ग्रोथ अच्छी होती है। अगर आप घर में फार्म चला रहे हैं तो दर्जा हरारत सबसे अहम चीज़ है। मैं रोज़ाना देखता हूँ कि चूज़े बहुत ज़्यादा हीटर के नीचे तो नहीं जा रहे, क्योंकि अगर वो हीटर के करीब जमा हों तो इसका मतलब है सर्दी ज़्यादा है, और अगर वो दौड़ चले जाएं तो मतलब गर्मी ज़्यादा है। इसलिए हमेशा दरमियानी दर्जा हरारत रखना ज़रूरी है। अब मैं रोज़ाना थोड़ी सफाई भी करता हूँ, क्योंकि सफाई ना हो तो बदबू आती है और बीमारियां तेज़ी से फैलती हैं। मैं फर्श पर बिछे बोरे आबरद को हर 2 दिन बाद बदलता हूँ। यही छोटी छोटी चीज़ें फार्म को पेशा वराना, प्रोफेशनल बनाती है। दोस्तों, हर दिन के साथ मैं कुछ ना कुछ नया सीख रहा हूँ। अगर आप भी घर में फार्म शुरू करना चाहते हैं तो हिम्मत करें। शुरू में मेहनत ज़्यादा लगती है, लेकिन नतीजा बहुत अच्छा आता है। अल्लाह का शुक्र है कि मेरे चूज़े सेहतमंद हैं। इंशाअल्लाह जल्द ये बड़े हो जाएंगे और मैं आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मैं अगले दिनों की वीडियोज़ भी आप तक पहुंचा सकूं। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगले अपडेट में।